हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो जी हाँ, हम आए हैं साइलेंट रिसोर्ट। ये देखिए, बाहर का भी तो आपने देखा ही होगा वहाँ पे। और यहाँ पे कुछ फंक्शन भी है, तो यहाँ पे वो सारा मैंने ये देखिए, यहाँ पे वेडिंग, रिसेप्शन, कोई भी तरह का पार्टी हो सारे ऑर्गेनाइज होते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे कुछ और भी फंक्शन था यहाँ पे, तो वहाँ पे सारे लगे थे। और यहाँ ये पार्किंग एरिया है। आप यहाँ पे आपके ओन व्हीकल से भी आ सकते हैं। देखो, स्कूटी, बाइक से सब लोग आते हैं। और बोईसर से 40 मिनट का रास्ता है, सिर्फ 40 मिनट लगते हैं। आप या तो दमदम करके आ सकते हो, प्राइवेट व्हीकल से आ सकते हो, इवन बाइक स्कूटी से भी आ सकते हैं। और देखो, मैं स्विमिंग पूल में मस्त नहाई थी, बहुत मज़ा आया था। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका एक सब्सक्राइब, एक लाइक, एक शेयर बहुत मोटिवेशन देता है, तो और आगे भी वीडियो बनाने का मन होता है, अदरवाइज ही मोटिवेट हो जाते हैं। ये देखो, नहा रही हूँ मैं फाउंटेन में, मुझे बहुत मज़ा आया। और गर्मी में तो वाटर पार्क जाना चाहिए। मैं अभी तक में 2 बार वाटर पार्क जाके आ गई, एक साइलेंट रिसोर्ट और एक बोईसर में है साइली एंग्रो फार्म ऐसे करके। वहाँ पे साइली एंग्रो फार्म में ना, जो बोईसर में है, वहाँ पे मिनिमम 7 लोग रहेंगे ना तो फ्लाइट भी ऑन करते हैं, अदरवाइज़ नहीं करते। क्योंकि ये थोड़ा टाउन एरिया में आता है ना, तो यहाँ पे ज़्यादा लोग तो रहते नहीं हैं। फिर भी रहते हैं, संडे 12-15 लोग तो रहते ही हैं। तो फिर और हाफ फुल डे का फीस है यहाँ पे 800। बट अगर आपको हाफ डे करना है तो 350, तो 400 ऐसा रहेगा। ब्रेकफास्ट इंक्लूड करेंगे तो 400, ब्रेकफास्ट इंक्लूड नहीं करेंगे तो 350। तो हम लोग 350 जाके आए थे। और साइलेंट का चार्ज तो हाई है, लेकिन मॉर्निंग से लेके नाइट तक का डिनर तक भी मिलता है वहाँ पे। तो अगर जिसको हाफ डे जाना है तो शायद 400 ही है, और फुल डे जाना है तो 1000 है। तो हम लोग तो मॉर्निंग में गए थे, ब्रेकफास्ट किया, लंच किया, फिर 4-5 बजे तक, 5-6 बजे तक हम लोग चले गए थे। तो साइलेंट का तो बहुत अच्छा है। स्विमिंग पूल बहुत अच्छे हैं, बड़े बड़े स्विमिंग पूल्स हैं। और स्लाइड पे ये पीछे दिख रहा है, वहाँ पे 3 स्लाइड है, येलो के पीछे 3 स्लाइड वो है। और फिर अभी और आने वाला दिखा देती हूँ मैं। यहाँ पे भी 3 स्लाइड्स है। यहाँ का जो यहाँ भी जो 3 स्लाइड, यहाँ का पानी गहरा है। मेरे हिसाब से तो मेरे तो गहरा है कि मेरा हाइट तो 5 फुट है, तो वो तो 5 फुट 8 इंच तो आ ही रहा होगा, मेरे गले तक आया था। अभी स्लाइड के लिए मैं जा रही हूँ, मैं बोल दूँ मेरे को आजा करिए। अरे बहुत मज़ा आया। थक जाते हैं, लेकिन अगर वाटर पार्क में जाओ तो सुबह तो थोड़ा बीमार पड़ जाते हैं, सर्दी खांसी हो ही जाता है, इसलिए हमने बस बैठ के आइसक्रीम खा ली है। लेकिन बहुत मज़ा है। ये तो छोटे छोटे स्लाइड्स है, लेकिन पानी यहाँ का गहरा है। और जो साइड में 3 स्लाइड्स है ना, वहाँ का पानी अच्छा है, ज़्यादा गहरा नहीं है। और ये हमारा हो गया इवनिंग टी का। और मैंने लंच का दिखाया नहीं था, क्योंकि लंच करते टाइम हम लोग इतने दूर गए थे, लेट हो गए थे कि फ़ोन तो अंदर ही था, क्योंकि कितना कोई शूट करेगा ना, तो इसलिए फ़ोन अंदर ही रख दिया था मैंने। और फिर हम लोग ने लंच कर लिया, और फिर ये हमारा हो गया टी टाइम। अब हम लोग निकल जाएंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब। जैसे कि मैंने बोला था, एक सब्सक्रिप्शन आपका मुझे मोटिवेट करता है। ओके, बाय बाय, टेक केयर।